जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका होस्ट, आपका दोस्त वाशिंगटन से। आज मैं आपके लिए मुर्ग चना की एक बहुत ज़बरदस्त रेसिपी लेके आया हूँ। उसके लिए सबसे पहले हम इस पॉट में चना ऐड करेंगे। ये चने जो है ये हम अच्छी तरह से गिला लेंगे। इसमें आप पानी ऐड करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इतना पानी ऐड करना है कि चने इनमें डूब जाए। आप देखें माशाल्लाह। और अब हम स्टोव को ऑन करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीडियम आंच पे हम इसको गलाएंगे। और अब हम इसमें 1 स्पून जो है नमक ऐड करेंगे, ताकि ये चने जो अच्छी तरह से गल जाएं। और ये मैंने तकरीबन 6 घंटों के लिए चनों को भिगो दिया था। और अब हम इसको अच्छी तरह से वॉश करके दोबारा पानी डाल के इनको उबाल रहे हैं। तो जब चने गलेंगे तो इंशाल्लाह हम मुर्ग मसाला बना लेते हैं, ताकि ये उधर ट्रांसफ़र करके हम अच्छी तरह से चनों को बना लें। ये हम मसाला बनाएंगे चिकन के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर स्टोव को ऑन करते हैं। कुकिंग ऑयल तकरीबन 1 कप इसमें डाल दिया है। तो इसी ऑयल में हम ऐड करेंगे 7-8 सब्ज़ इलायची और 1 स्पून जो है ये डालेंगे हम कश्मीरी लाल मिर्च की। और 1 स्पून हम डालेंगे सुर्ख मिर्च की। आप हस्बे जायका डाल लीजिएगा। अगर आपको मिर्ची ज़्यादा चाहिए तो आप ज़्यादा डाल लीजिएगा। और 1 स्पून हमने काली मिर्च का डालना है। बिस्मिल्लाह। 1 स्पून हम डालेंगे ज़ीरा पाउडर का। ज़ीरा पाउडर की 1 स्पून। और 2 स्पून हम डालेंगे गरम मसाला की। ये सारे मसाले हमने ऐड कर लिए। थोड़ा सा नमक भी डाल लेते हैं, क्योंकि हमने चनों में भी डाला हुआ है। तो एंड पे हम इंशाल्लाह इसको नमक चेक कर लेंगे। तो इस सब मसालों को अच्छी तरह हमने भूनना है इस ऑयल में। अगर मसाला जलना शुरू कर दे तो इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और मसाला अच्छी तरह से भूनेंगे। माशाल्लाह मसाला जो है वो अच्छी तरह से भुन रहा है। इसमें हम कोई टमाटर और प्याज नहीं डालेंगे, ना टमाटर डालेंगे ना प्याज डालेंगे। इसी तरह इसको बनाएंगे। और इसमें आप थोड़ा सा पानी ऐड करते हैं और इसको अच्छी तरह से भूनते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त ये रेसिपी बनती है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही इजी वे में। और देखें, जो घर में आपके किचन में स्पाइसेस हैं उन्हीं से हम ये बनाएंगे। और बहुत ही ज़बरदस्त ये रेसिपी बनती है। आप मसाला जो है वो काफ़ी हद तक भुन गया। तो अभी हम इसमें चिकन के पीस ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने लेग एंड थाई लिया है, ड्रम स्टिक और थाई है। आप कोई भी चिकन के पीस जो है वो आप ले सकते हैं। बिस्मिल्लाह। इसको हमने हल्की आंच पे अच्छा भूनना है। चिकन का पानी अच्छी तरह से खुश्क हो जाए और ये अच्छी तरह से भुन जाए। तो आप देखिएगा कि ये कितना ज़बरदस्त माशाल्लाह बनेगा। और मुझे ज़रूर बताइएगा कि दुनिया के किस मुल्क से आप ये मेरी वीडियो देख रहे हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और मेरे चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें। मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। जब भी प्लीज़ आप मेरी वीडियो देखें तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हल्की आंच पे हम इंशाल्लाह इसको अच्छी तरह से भूनेंगे। जी माशाल्लाह चिकन जो है वो अच्छी तरह से भुन गया।
आप देखें इसकी लुक माशाल्लाह, देखें माशाल्लाह इसकी लुक कितनी ज़बरदस्त आई है। अच्छी तरह से ये भुन गया। तो अभी हम इसमें पानी ऐड करेंगे ताकि जो चिकन है ये गल जाए। एक कप हम इंशाल्लाह इसमें डालेंगे और इसको हम हल्की आंच पे गला लेंगे। आंच बिल्कुल हल्की रखिएगा ताकि ये अच्छी तरह से गल जाए। जी माशाल्लाह चने जो है ये हमारे बहुत अच्छी तरह गल गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपको चेक करवा देता हूँ ये कितने नाइस गले। ये देखें आप माशाल्लाह, बिल्कुल हल्के से आप इसको प्रेस करें तो ये गलने की निशानियाँ कि ये जल्दी मैश हो जाते हैं माशाल्लाह। हमें जो ये थोड़ा सा पानी है ये हमें चाहिए ताकि जब हम इसको चिकन में ट्रांसफ़र करें तो वहाँ भी ये थोड़ा सा अपना मसालों में घुल मिल जाए। ऐसा स्मैशर लेके आपने बहुत ज़्यादा नहीं करना, ये ग्रेवी के लिए 3-4 बार आप ऐसा आराम आराम से करें ताकि चने जो है ये थोड़े से मैश हो जाएं तो ग्रेवी में ये बहुत ज़बरदस्त आपको टेस्ट देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं करना, अपने पास थोड़ा सा करना है। माशाल्लाह आप देखें कितने ज़बरदस्त ये माशाल्लाह गले। और मुझे ज़रूर बताइएगा कि दुनिया के किस मुल्क से आप ये मेरी वीडियो देख रहे हैं ताकि मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा कर सकूं। अभी हम इसका स्टोव ऑफ करते हैं और चिकन में इसको ट्रांसफ़र करके आपको दिखाते हैं नेक्स्ट स्टेप क्या है। जी माशाल्लाह चिकन जो है ये भी बन के तैयार हो गया, बहुत अच्छा ये बुना है इसमें। तो अभी हम इसमें चने जो है वो ट्रांसफ़र करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम बिल्कुल नरम हाथों से इसको मिक्स करेंगे। बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह आप चने का कलर देखें कितना ज़बरदस्त बना है और इसमें माशाल्लाह चिकन देखें कितना ज़बरदस्त ये मुर्ग चने बने। आप देखा है कि बिल्कुल हमने रेगुलर जो स्पाइसेस हैं उन्हीं को यूज़ करके हमने इसको बनाया। अभी हम इसको थोड़ा सा इसके साथ भूनते हैं और आप देखिएगा कि ये कितना ज़बरदस्त बनता है। आपने आंच जो है ये बिल्कुल हल्की रखनी है। आप जब हल्की आंच पे बनाएंगे तो इसमें सारे स्पाइसी जो हैं अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे। यहाँ पे हम इसमें कुछ जो है हरी मिर्चें ऐड करेंगे, इससे इनका टेस्ट माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। माशाल्लाह चने की लुक आप चेक करें कितने ज़बरदस्त बने ये मुर्ग चना। आप यकीन करें इसकी खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है माशाल्लाह। और यहाँ पे आप इसका नमक और मिर्च चेक कर सकते हैं, जो चीज़ कम हो आप यहाँ पे इसको ऐड कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही फेमस पाकिस्तान की एक डिश है मुर्ग छोले। ये आप बना के देखिएगा और जितने सिंपल वे में मैंने आपको ये रेसिपी बताई है आप इसको माशाल्लाह मुर्ग चना देखें माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त इसका कलर है और चने आप चेक करें माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त बने। प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि दुनिया के किस मुल्क से आप ये मेरी वीडियो देख रहे हैं। माशाल्लाह आप चेक करें कि कितने ज़बरदस्त ये चने बने। अभी हम इसको डिश आउट करते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये मुर्ग चने माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त बने। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि दुनिया के किस मुल्क से आप ये मेरी वीडियो देख रहे हैं। और
मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखें माशाल्लाह चने कितने ज़बरदस्त बने, और इसमें ये देखें माशाल्लाह चिकन का पीस कितना ज़बरदस्त है। तो अभी हम स्टोव को ऑफ़ करते हैं और आपको डिश आउट करके बताते हैं कि ये चने माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त बने। जी माशाल्लाह चने हम तैयार हो गए, इनको डिश आउट करते हैं। आप देखें माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त ये बने, और आप ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा और आप देखिएगा कि कितने ज़बरदस्त माशाल्लाह ये चने की रेसिपी बनती है। और आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये आज की रेसिपी आपको कैसी लगी है। ये चने जो है ये बहुत ही फेमस हैं, पाकिस्तान में ये बहुत ही शौक़ से खाए जाते हैं। इसमें हम थोड़ा सा दही ऐड करते हैं। ये ज़बरदस्त किस्म का एक डिश आउट आपको दिखा रहे हैं। आप देखें माशाल्लाह कितनी ज़बरदस्त ये प्लेट बनी है। अगर आज आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं हम किसी और अच्छी सी वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।